नमस्कार, राठी सेक्स क्लिनिक पे आपका स्वागत है। हाउ कैन आई हेल्प यू? हाय, आई एम रोहित। डॉक्टर राठी के साथ एक अपॉइंटमेंट चाहिए। प्रॉब्लम क्या है सर? हेलो, समझ रहे हो आप? कैन यू हियर मी? जी जी, मैं आपको सुन सकता हूँ। आप मुझे बता सकते हैं प्रॉब्लम क्या है? वही जो मर्दों को होती है। शीघ्र पतन। अरे नहीं नहीं, कैसी बातें कर रहे हो? तो फिर छोटा है या टिक नहीं पाते? देखिए, आप डॉक्टर साहब के साथ मेरा अपॉइंटमेंट फिक्स कर दीजिए, मैं खुद डिस्कस कर लूंगा। सर, ये हमारे क्लिनिक के रूल्स हैं। जब तक आप हमें प्रॉब्लम नहीं बताएंगे हम आपको अपॉइंटमेंट नहीं दे सकते। देखिए, प्रॉब्लम मेरी वाइफ को है, मुझे नहीं। हम जब भी सेक्स करते हैं तो फच की आवाज आती है। तो रुको जरा, सबर करो। ओके ओके। पच की आवाज आती है।